हेलो एवरीवन। दोस्तों, एक बड़ी न्यूज़ है, झारखंड हाई कोर्ट की ओर से जारी किया गया है। 3 से 4 महीना पहले हमने आपको एक जो वैकेंसी के बारे में बताया था जो कि झारखंड हाई कोर्ट की ओर से जारी किया गया था। डिपोजिशन टाइपिस्ट, कोर्ट रीडर कम डिपोजिशन राइटर, टाइपिस्ट या कॉपिस्ट के पोस्ट के लिए, जिसमें अच्छी खासी वैकेंसी थी। उसी के रिगार्डिंग जो है झारखंड हाई कोर्ट की ओर से जो है उसका जो स्किल टेस्ट होता है, जिसको टाइपिंग टेस्ट कहते हैं, उसका जो है शेड्यूल झारखंड हाई कोर्ट की ओर से रिलीज यानी कि जारी कर दिया गया है, उसका डेट। तो आइए इस वीडियो में हम लोग देखते हैं कि जो लोग फिल किए होंगे झारखंड हाई कोर्ट की ओर से जो क्लर्क और टाइपिस्ट असिस्टेंट की जो वैकेंसी निकली थी, जो हमने बताया भी था 3 से 4 महीना पहले, उसका जो है फाइनली टाइपिंग टेस्ट का जो डेट आ चुका है। जो लोग फिल किए होंगे उनके लिए, और जिनका स्किल अभी तक अपने प्रिपरेशन प्रैक्टिस कर लिए होंगे। सबसे पहले यहाँ पे देखिए, टाइपिंग स्किल टेस्ट फॉर रिक्रूटमेंट टू द पोस्ट ऑफ डिपोजिशन टाइपिस्ट, कोर्ट रीडर कम डिपोजिशन राइटर एंड टाइपिस्ट या कॉपिस्ट फॉर सिविल कोर्ट ऑफ द स्टेट ऑफ झारखंड। वाइड एडवर्टीजमेंट नंबर दिया हुआ है मिसलेनियस 2024। इज शेड्यूल टू बी हेल्ड फ्रॉम 22 अगस्त से लेकर 3 सितंबर 2024 इन रांची झारखंड। जो हमने बताया था इन चारों पोस्ट के लिए, उसका जो है टाइपिंग स्किल, ये जो है टाइपिंग स्किल यानी कि टाइपिंग टेस्ट का जो है शेड्यूल कर दिया गया है। उसका जो एग्जामिनेशन होने वाला है, स्किल जो टेस्ट होने वाला है, ये आपका जो है 22 अगस्त से लेकर 3 सितंबर 2024 तक रांची में लिया जाएगा। ये झारखंड हाई कोर्ट की ओर से जारी कर दिया गया है। तो उम्मीद है सभी लोगों ने अच्छे से प्रैक्टिस कर लिया होगा। जो भी इसका डिटेल था कि कितना टाइपिंग स्पीड है, चाहिए नहीं चाहिए, इंग्लिश का, हिंदी का, वो सारा चीज़ें हमने डिटेल में बता दिया है। उस वीडियो का लिंक जो है हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, ताकि आप वहां से देख लीजिएगा उसमें डिटेल। आगे इसमें दिया हुआ है कि जो एडमिट कार्ड है फॉर टाइपिंग स्किल टेस्ट कैन बी डाउनलोडेड बाय कैंडिडेट्स फ्रॉम ऑफिशियल वेबसाइट ऑफ हाई कोर्ट ऑफ झारखंड। दैट इज वेबसाइट का लिंक दे दिया गया है। इस डेट से जो है आप अपना एडमिट कार्ड जो है 12 अगस्त के बाद जो है 12 अगस्त से आप डाउनलोड कर पाएंगे एडमिट कार्ड। कैंडिडेट आर एडवाइज टू विजिट विथ कॉपी ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म। जो आपने जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म जो दिए थे, उसके साथ जो है आपको लेकर जाना है हाई कोर्ट ऑफ झारखंड, धुरवा रांची को जाना है। ठीक है, कब से जाना है? ये यहाँ पहुँचा है 20 अगस्त 2024 को आपको पहुँचना है। यानी कि आपका जो है टाइपिंग टेस्ट होगा 22 अगस्त से 3 सितंबर तक, लेकिन आपको जो है ऑनलाइन जो एप्लीकेशन फॉर्म आपने डाला था उसकी कॉपी के साथ आपको जो है 20 अगस्त 2024 को 10 बजे से 5 बजे तक आपको पहुंचना है। अगर इन केस दे आर अनेबल टू डाउनलोड द एडमिट कार्ड, अगर आप जो है एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं ये लिंक के माध्यम से 12 तारीख के बाद, तो 20 अगस्त 2024 को 10 बजे से 5 बजे तक जो है अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म का कॉपी के साथ जो है धुरवा हाई कोर्ट ऑफ झारखंड जो धुरवा में है वहाँ पहुँच सकते हैं। या फिर अगर उसमें कोई भी अगर एडमिट कार्ड डाउनलोड होता है उसमें कोई भी डिस्क्रिपेंसी अगर है एडमिट कार्ड में, तो उसको भी करेक्शन के लिए जो है आप 20 अगस्त, ये डेट आप ज़रूर याद रखें, 20 अगस्त को आप 10 बजे से 5 बजे तक हाई कोर्ट ऑफ झारखंड धुरवा पहुँच करके रांची में आप उसको ठीक कर सकते हैं। तो ये था झारखंड हाई कोर्ट की ओर से इन चारों जो पोस्ट जो है टाइपिस्ट के लिए, उसके स्किल टेस्ट के रिगार्डिंग ये नोटिस।